हाय गाइस, आज ये बच्चे खोलेंगे हम। इसको रंग लगाया था, इसको कल खोला था, उड़ाया कोई नहीं। बाकी 2 दिन हुए थे खोले थे। ये उड़ के बैठ जाते हैं, थोड़ा सा खुद ही ठापे छापे मार लेते हैं। आज इनको खोलेंगे। आज धूप काफ़ी है, गर्मी भी ठीक है आज। ये तीनों फ़र्क चोल के हैं। इनमें बहन भाई कोई भी नहीं है। चलो देखें कितना क्या करते हैं। आज नाच जाएंगे या ठहर जाते हैं। चलो थोड़ी देर बाद खोलते हैं इनको। ओके चलें जी, मैं इनको खोलने लगा हूँ अभी। दरवाज़ा खोल दिया, देखें क्या करते हैं। ये उड़ते भी हैं कि नहीं आज। चलो है करो। किधर गया? एक बच्चा उड़ पड़ा, नज़र भी नहीं आ रहा, धूप है। बाकी 2 बैठे हुए हैं। वो खुद ही उड़ के पड़ा था। ये पुराना एक टिपलर है। ये बच्चा जी उड़ रहा है। ये एक चलो देखते हैं जी कितनी देर उड़ते हैं ये। एक बजे का टाइम है ये आज। चलें जी, 20 मिनट हो गए उड़ रहे हैं। एक पता नहीं किधर गया बच्चा। ये जी एक बैठ गया बच्चा उधर तार के ऊपर। एक वो है किधर वो ये आया नजर ही नहीं। छत के ऊपर किधर गए? अभी ये भी बैठ जाएगा थोड़ी देर तक। ओके गाइस, टेक केयर, बाय। ये कुछ बच्चे यहाँ पे भी छोड़े हैं, इनको भी खोलना 2-3 दिन बाद। चलें गाइस, ओके जी, टेक केयर, बाय बाय। ये बैठ गए। 45 मिनट उड़ा है।